हेलो एवरीवन, मैं श्रीधर मिश्रा आप सभी का स्वागत करता हूं हमारे यूट्यूब चैनल अपना पाठशाला पे। तो जैसा कि आप जानते हो कि हम लोग लॉगरिदम का सीरीज पढ़ रहे हैं और अभी तक लॉग के ऊपर 3 वीडियोस ऑलरेडी हम लोगों ने अपलोड किया है, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है। उसको आप देखो ताकि आपका जो बेसिक है वो अच्छे से क्लियर हो जाए। और उसके बाद जो आज हम लोग पढ़ने वाले हैं वो उसी कॉन्सेप्ट को लेके मैं आगे बढ़ूंगा, जहाँ पे हम लोग कुछ अच्छे अच्छे क्वेश्चंस देखेंगे, कुछ प्रॉपर्टीज डिराइव करेंगे जिसको कि आपको नोट बना के रखना है ताकि एग्जाम में आप उसको डायरेक्ट उसका यूज कर पाओ। प्लस आज मैं कैट 2017 का जो 2 क्वेश्चन आया था वो मैं आपको सॉल्व करके भी बताऊंगा। तो आप इस वीडियो को पूरा देखें ताकि ईच एंड एवरी इंफॉर्मेशन जो भी है बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपके कॉम्पिटिटिव एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, वो मिस ना हो जाए। तो आज का वीडियो हम लोग स्टार्ट करते हैं कुछ इंपॉर्टेंट रिजल्ट के साथ, जो कि ऑलरेडी मैंने डिस्कस कर चुके हैं पिछले वीडियोस में। तो आप अगर इसका डिटेल जानना चाहते हो तो हमारा प्रीवियस वीडियो देखो, और जहां से आपको उसका डिटेल एक्सप्लेनेशन आपको मिल जाएगा। तो जैसे ये कुछ इंपॉर्टेंट रिजल्ट क्या था, तो जैसा कि मैंने बताया था कि log a टू द बेस a, ये क्या होता है 1। मतलब अगर log में किसी भी का नंबर और बेस अगर ये दोनों इक्वल होता है तो इसका रिजल्ट क्या आता है, 1 आता है। ठीक है, या फिर अगर ये log a टू द बेस 1/a, इसका रिजल्ट क्या होता है, -1। क्यों होता है? क्योंकि a को 1/a एक्चुअली में होता है कि a का पावर -1 हो जाता है, इसलिए यहाँ पे रिजल्ट आपको क्या मिलता है, -1। उसके बाद जैसे यहाँ पे log 1 टू द बेस एनी नंबर n क्या होना चाहिए, पॉजिटिव नंबर होना चाहिए, इसका रिजल्ट क्या होता है, 0 होता है। क्यों होता है? क्योंकि आपको एक चीज पता है कि लॉग में, जैसा कि मैं बार बार बोलता आ रहा हूं कि लॉग में जब भी लॉग हम लोग देखते हैं तो खुद से क्वेश्चन पूछते हैं कि बेस का क्या पावर रेज करने से ये नंबर आता है। तो किसी भी नंबर का जब पावर हम लोग 0 रेज करते हैं तो ही 1 आता है। ठीक है, तो ये चीज आपको थोड़ा सा याद रखना है। और ये लास्ट वीडियो जो आपका log 3 का जो वीडियो है उसमें मैं इस कॉन्सेप्ट के ऊपर बहुत सारे क्वेश्चन कराया था, क्योंकि उसी का हेल्प लेके हम लोग आज का जो वीडियो है वो स्टार्ट करने वाले हैं। तो जैसा कि मैंने वहां पे एक चीज आपने ये देखा था, जैसे ऐसा अगर कोई नंबर लिखा है log a टू द पावर ऑफ x बाई a, तो यहाँ पे क्या होता है, x जो है वो क्या होता है, सामने आ जाता है, और यहाँ पे क्या हो जाता है, log a टू द बेस a, जिसका वैल्यू क्या होता है, 1 होता है। मतलब इसका रिजल्ट क्या आएगा, x हो जाता था। या फिर उसी को मैं थोड़ा इलोबरेट करके यहाँ पे लिखा हूं, जैसे यहाँ पे देख रहे हो कि log x टू द पावर ऑफ n और बेस अगर a है तो n क्या होगा, ये सामने आएगा और ये क्या बन जाएगा, log x टू द बेस a। और उसी में जस्ट इस चीज को अगर आपको नहीं समझ में आ रहा तो मैं एक छोटा सा एग्जांपल बताता हूं। जैसे मान लो अगर ऐसा दिया हुआ है log 32 टू द बेस 2, इसका आपको आंसर बताना है। तो आप सिंपली इसको 2 तरीके से कर सकते हो। एक तो ये कि आप खुद से क्वेश्चन पूछो कि हम लोग 2 का क्या पावर रेज करें ताकि मुझे 32 मिल जाए। तो आप बोलोगे कि 2 का पावर जब हम 5 करते हैं तो हमको क्या मिलता है, 32 मिलता है, तो डायरेक्ट आपको रिजल्ट मिलेगा। या फिर आप इसको इस तरीके से लिख सकते हो, हम लोग 32 जो है उसको हम लोग क्या लिख सकते हैं, 2 का पावर 5। अभी क्या होगा, ये 5 जो है ये सामने आ जाएगा और यहाँ से क्या मिल जाएगा आपको, log 2 टू द बेस 2, और ये तो होता है क्या होता है, 1 होता है फर्स्ट प्रॉपर्टी से, तो इसका रिजल्ट क्या हो जाएगा, 5 हो जाएगा। ठीक है, और जो दूसरा इंपॉर्टेंट रिजल्ट जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है और वो ये है, मतलब क्या है कि जब लॉग में बेस का कुछ पावर होता है तो वो क्या होता है, जब वो सामने आता है तो क्या बन के आता है, 1 बन के आता है। ठीक है, इसका डिटेल एक्सप्लेनेशन वही log 3 वाले वीडियो में है। फिर भी मैं छोटा सा एक एग्जांपल से आपको समझा दे रहा हूं। जैसे मान लो अगर ऐसा बोला है कि log यहाँ पे ये ऐसा होता है, 32 बेस में होता और यहाँ पे नंबर क्या होता है, 2 होता। तो हम लोग क्या देख रहे हैं कि यहाँ पे 32 को हम लोग क्या लिख सकते हैं, 2 का पावर 5, और यहाँ पे नंबर क्या है, 2 है। तो अभी होगा ये कि इस बार देख रहे हो बेस का पावर क्या है, ये 5 है, तो ये जब सामने आएगा तो क्या बन के आएगा, ये 1/5 बन के आएगा, और यहाँ पे क्या हो जाएगा, log 2 टू द बेस 2, और इसको हम लोग क्या बोल सकते हैं, ये तो 1 होता है, तो इसका रिजल्ट क्या हो गया, 1/5। ये कॉन्सेप्ट इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि कैट 2017 का जो क्वेश्चन था कहीं ना कहीं इसी कॉन्सेप्ट पे बेस्ड था। ये जो क्वेश्चन है ये कैट 2017 का है, और देखो जो आपने प्रॉपर्टीज सीखा उसी के हेल्प से आप इसको इजिली सॉल्व कर सकते हो। जैसा कि आप देख रहे हो यहाँ पे बोल रहे हैं कि log √5 टू द बेस 0.008 प्लस log 81 टू द बेस √3 - 7। ठीक है, तो देखो ये दोनों पार्ट तो बहुत ही इजी था। जैसे मान लो यहाँ पे आपको यही सोचना है कि √3 का आप क्या पावर रेज करोगे ताकि आपको 81 मिल जाए। तो आपको पता है कि जब आप 3 का पावर 4 करते हो तो आपको 81 मिलता है। इतना एग्जांपल्स देखने के बाद ये तो याद हो ही गया होगा आपको। तो अगर हम √3 का पावर करेंगे तो क्या होगा, वो डबल हो जाएगा। मतलब √3 का पावर जब हम 8 करेंगे तो मुझे क्या मिलेगा, 81 मिलेगा। तो इसलिए इसका आंसर तो आपको यहाँ पे डायरेक्ट मिल जा रहा है कि ये होगा 8 - 7। ठीक है,
अभी इसमें जो मेन इंपॉर्टेंट था वो इसको कैलकुलेट करना था, ठीक है। तो देखो यहाँ पे क्या ट्रिक था, एक्चुअली सबसे पहले तो आपको देखो ये जानबूझ के ये लोग बेस यहाँ पे चेंज करके देके रखा था, 0.008 करके रखा था, ठीक है। ऐसा इसका रीजन ये था कि सबसे पहले आप इसको चेंज करो, जैसे मान लो आप 0.008 जो है इसको आप क्या लिख सकते हो, इसको हम लोग लिख सकते हैं 8/1000। 8 से ये कट जाएगा, आपको क्या मिलेगा यहाँ पे 125, ठीक है। और ये जो 125 है कहीं ना कहीं आप जानते हो इसको हम लोग क्या लिख सकते हैं 5 का क्यूब, और 1/5 का क्यूब क्या होता है 5 to the power of -3। मतलब ये था कि आप इसको, और एक चीज आप देख रहे हो इसको और फर्दर आप आगे की तरफ बढ़ा सकते हो, यहाँ पे अगर √5 है तो इसको भी √5 के पावर में लेके चले जाओ। √5 अगर हम करेंगे तो यहाँ पे पावर क्या होगा, इसका डबल हो जाएगा, मतलब -6 हो जाएगा, ठीक है ना। तो अभी हम इसको ऐसा लिख सकते हैं log √5, और इसका जो बेस है वो क्या है √5 to the power of -6 है, ठीक है। तो अगर आपको प्रॉपर्टीज याद आ रहा है जो थोड़ी देर पहले मैंने डिस्कस किया कि अगर ये बेस का पावर होता है तो वो क्या होता है, सामने जब आता है तो 1/, बन के आता है, मतलब इसको हम लोग ऐसा लिख सकते हैं -1/6, ठीक है। अगर आपको ये चीज समझ में आ रहा है तो ठीक है, नहीं तो आप इसको ऐसा भी लिख सकते थे, मैं यहाँ पे लिख दे रहा हूं, हम इसको इंटरचेंज कर लेते, मतलब log जो यहाँ पे लिखा हुआ है log √5 to the base √5 to the power -6, इसको हम लोग ऐसा लिख लेते हैं, इसको हम लोग क्या लिख सकते थे 1/, मैं इसको इंटरचेंज कर देता, मतलब log का जो बेस था उसमें √5 कर देता और ये उसका पावर बना देता, √5 to the power of -6। तो अभी तो ये आपके लिए आसान है ना, √5 का क्या पावर रेज करोगे ताकि आपको क्या मिल जाए √5 to the power of -6, पावर जो तो वही आंसर होता है। तो यहां से भी मुझे पता चल जाता है कि ये कितना है 1/-6 था, 1/-6 का मतलब क्या -1/6 था, ठीक है। तो ये चीज को आप ट्राई करो कि धीरे धीरे डायरेक्ट अभी समझा जाए, डायरेक्ट उसका आंसर दिया जाए कि अगर बेस का कुछ पावर होता है तो 1/, बन के आता है। तो यहां से मुझे मिलता 1/6, और ये देखो +8 में से -7 माइनस करेंगे तो क्या मिलेगा मुझे, ये मिलेगा मुझे +1। तो 1 - 1/6 अगर आप इसको सॉल्व करोगे तो आपको रिजल्ट क्या मिलेगा 5/6, और यही इसका आंसर था। तो देखो कैट लेवल एग्जाम में भी जो क्वेश्चन पूछा जाता है बहुत टफ नहीं था, मैं आपको ये समझा रहा था ये सारा स्टेप्स, इसलिए मुझे लिखना पड़ा, अदरवाइज मैं डायरेक्ट इसका आंसर बता सकता था कि जो 0.008 था एक्चुअली में था कि ये 1/125 था, जिसको मैं डायरेक्ट लिखता क्या 1/5 का क्यूब मेरे दिमाग में आता, और उसको √5 में लिखना होता तो 1/√5 to the power of 6 होता, जो कि ऊपर जाके माइनस में हो जाता, मतलब डायरेक्ट ये स्टेप्स मैं लिख सकता था। ट्राई करो कि आप भी लोग डायरेक्ट इस तरीके से लिख पाओ। तो चलिए और एक क्वेश्चन देखते हैं जो कि कैट 2017 में आया था, और जैसा कि आप देख रहे हो यहाँ पे ये बोला जा रहा है कि log x to the base 3 इक्वल टू log y to the base 12 इक्वल टू a दे के रखा है, और आपको बोला है where x and y are positive integer and if g is the geometric mean of x and y find the value of log g to the base 6, ठीक है। तो सबसे पहले आपको क्या करना होगा, यहाँ पे हम लोग ऐसा कर सकते हैं, जैसे आप ये देख रहे हो कि log x मैं लिख के आपको बता रहा हूँ, लेकिन आप लोग एग्जाम में ट्राई करोगे कि ये सब चीज डायरेक्ट किया जाए। जैसे यहाँ पे क्या देख रहे हो आप log x to the base 3 इक्वल टू अगर 1 देके a देके रखा है, तो अगर मैं इसको एक्सपोनेंशियल फॉर्म में लिखूं तो ऐसा लिख सकता हूं कि ये तो बेस ठीक है मेरा 3, ये पावर a हो जाएगा और इसका वैल्यू क्या होगा ये नंबर x, ठीक है, ऐसा लिख सकते हैं हम लोग। सेम अगर मैं दूसरे वाले को लूं, मतलब इन दोनों को अगर मैं इक्वेट करूं, मतलब यहां से क्या दिया हुआ है log y to the base 12, इसका वैल्यू अगर a ले लूं तो यहां से मैं क्या लिख सकता हूं, ये जो बेस है 12, ये क्या हो जाएगा उसका पावर बन जाएगा a, और ये इक्वल किसके हो जाएगा y के हो जाएगा, ठीक है। ऐसा हम लोग लिख सकते हैं, सिंपली एक्सपोनेंशियल फॉर्म में मैंने उसको कन्वर्ट कर दिया। ये तो ऐसा आप लोगों ने बहुत सारा किया है, आपको इजीली समझ में आ रहा होगा। अभी और एक बात यहाँ पे क्या बोला है कि g इज द ज्योमेट्रिक मीन ऑफ x एंड y, तो ये थोड़ा सा आपको समझना है कि ज्योमेट्रिक मीन का मतलब क्या होता है कि g अगर ज्योमेट्रिक मीन है x और y का, इसका मतलब g का वैल्यू इक्वल किसके होगा x अंडर रूट x इंटू वाई के। ये छोटा सा बात आपको पता होना चाहिए, और वैसे भी जब हम लोग एपीजीपी का सीरीज पढ़ेंगे तो ये चीज मैं आपको डिटेल में एक्सप्लेन कर दूंगा कि कैसे ये आता है। तो अभी हम लोग सिंपली यहाँ पे x और y का वैल्यू पुट कर देते हैं। तो यहाँ पे x का वैल्यू आपको मिला है 3 टू दी पावर ऑफ a, और y का वैल्यू आपको क्या मिल रहा है 12 टू दी पावर ऑफ a।
तो आप देख रहे हो कि दोनों का पावर अगर सेम है तो हम लोग इन दोनों को मर्ज कर सकते हैं, मतलब 3 टू द पावर ऑफ a इंटू 12 टू द पावर ऑफ a जो होगा इसको हम लोग कहीं ना कहीं ऐसा लिख सकते हैं 36 टू द पावर ऑफ a, ठीक है। और अगर मैं इसका स्क्वायर रूट करूं तो एक्चुअली में ये क्या है 6 टू द पावर ऑफ a इंटू 6 टू द पावर ऑफ a, मतलब इसका स्क्वायर रूट करने से आपको क्या मिलेगा 6 टू द पावर ऑफ a मिल जाएगा, ठीक है। या फिर आप चाहो तो यहाँ पे इसको फैक्टराइज करके भी ये रिजल्ट आप लेके आ सकते हो, ठीक है। तो g का वैल्यू आपको क्या मिला 6 टू दी पावर ऑफ a। अभी आपको फाइंड क्या करने के लिए बोल रहा है, आपको बोल रहा है कि फाइंड करो log g टू द बेस 6। आपको g का वैल्यू मिल चुका है, यहाँ पे अगर मैं लिखूं तो log g की जगह पे क्या है 6 टू दी पावर ऑफ a और बेस क्या है इसका 6 है। तो या तो आप इसको डायरेक्ट खुद से क्वेश्चन पूछो कि log यहाँ पे क्या है 6, मतलब 6 का क्या पावर रेज करने से 6 टू दी पावर ऑफ a आ जाए, ठीक है। तो आपको आंसर मिल जाएगा a। या फिर एक प्रॉपर्टी जैसा कि आप जानते हो कि अगर ये इसके पावर में जो भी नंबर होता है वो क्या होता है एक्चुअली ये कूद के सामने आ जाता है, मतलब इसका वैल्यू क्या हो गया a इंटू लॉग 6 टू द बेस 6 और इसका रिजल्ट क्या होता है 1 होता है। तो यहाँ से हमको क्या मिलेगा a इंटू 1 विच इज a, ठीक है। तो क्वेश्चन बहुत ज़्यादा टफ नहीं था, इजी क्वेश्चन था, बेसिक्स के ऊपर बिल्ड किया हुआ था, थोड़ा आपका लॉग का कॉन्सेप्ट चेक करने के लिए दिया गया था और थोड़ा जीपी के बारे में, ज्योमेट्रिक मीन आप जानते हो या नहीं जानते हो। और एक बात कि अगर आप ये कैट 2017 का जो क्वांट का सेक्शन है उसको मैंने पूरा ही सॉल्व कराया, ये तो जस्ट लॉग का क्वेश्चन था। अगर पूरा पेपर अगर आप देखना चाहते हो क्वांट का तो हमारा और भी एक यूट्यूब चैनल है स्कूल ऑफ बैंकिंग के नाम से, आप वहाँ पे जाके प्लेलिस्ट में वहाँ पे जाओगे तो आपको ये पूरा वीडियोस मिल सकता है। तो आप वहाँ जाओ और वहाँ से आप पूरा वीडियोस देखो ताकि आपको और भी जो चैप्टर्स है उसके बारे में भी आपको अच्छा नॉलेज वहाँ से देखने को मिलेगा। तो चलिए और एक क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पे आप देख रहे होगी कि लॉग का ही क्वेश्चन है, उसको फंक्शन के साथ इन्वॉल्व करके दिया जाता है। बहुत लोग को सोचते हैं कि क्या दे दिया, कितना टफ क्वेश्चन होगा, लेकिन क्वेश्चन बहुत ही आसान है। एक्चुअली यहाँ पे दिया हुआ है कि f ऑफ x इक्वल टू लॉग x टू द बेस e और आपको फाइंड करना है कि फाइंड f फंक्शन और यहाँ पे क्या देके रखा है e टू द पावर ऑफ 100। तो सिंपली देखो इसका मीनिंग ये होता है, जैसे यहाँ पे एक फंक्शन आपको दिया हुआ है x के टर्म में और उसका वैल्यू है लॉग x टू द बेस e। अभी अगर आपसे ये पूछा जा रहा है कि आप फाइंड करो f, x के जगह पे क्या देके रखा है वो लोग e टू द पावर ऑफ 100। इसका मतलब ये होता है कि आप ये जो उसका वैल्यूज दिया है उसमें जहां पे भी x लिखा है उसको आप क्या उसको रिप्लेस कर दोगे आप किससे e टू द पावर ऑफ 100 से सिंपली उसको रिप्लेस कर दोगे आप। मतलब हम लोग इसको ऐसा लिख सकते हैं कि log बेस टू e है और x के जगह पे क्या लिखेंगे e टू द पावर ऑफ 100। तो अभी आपको समझ में आ रहा होगा ये बात कि यहाँ पे क्या लिखा हुआ है log e टू द पावर ऑफ 100 टू द बेस e और ये जो पावर होता है आपको पता है कि ये कूद के कहाँ सामने आ जाता है, तो मतलब ये हो जाएगा 100 और ये क्या हो गया log e टू द बेस e। और अगर किसी log का नंबर और बेस अगर ये दोनों इक्वल होता है तो ये क्या हो जाता है 1 हो जाता है, जैसा कि आपको पता है। तो ये हो जाएगा 1 और ये है 100, तो 100 इंटू 1 ये कितना हो जाएगा 100 हो जाएगा और यही इसका आंसर होगा, ठीक है। तो देखो ये क्वेश्चन क्या था, बहुत ज़्यादा टफ नहीं था, लॉग का ही कॉन्सेप्ट यूज़ करना था लेकिन उसको फंक्शन के साथ इन्वॉल्व करके दे दिया जाता है। बहुत बार आप ऐसा क्वेश्चन देखोगे कॉम्पिटेटिव एग्जाम में, कुछ अलजेब्रा का कॉन्सेप्ट उठाया जाएगा उसको लॉग के साथ इन्वॉल्व करके देगा, कुछ सर्ट्स का, इवन कभी कभी ट्रिग्नोमेट्रिकल फंक्शन जो होता है वो सारा भी थोड़ा बहुत यूज़ किया जाता है। तो उससे आपको घबराना नहीं है, बहुत ही आसान होता है। अगर आप छोटा छोटा वो ट्रिग्नोमेट्रिकल फंक्शन के बारे में जानते हो तो लॉग का कॉन्सेप्ट यूज करके इजीली उसको सॉल्व कर सकते हो। वो सारा भी हम लोग धीरे धीरे एक एक करके डिस्कस करते जाएंगे। आप हम लोग के साथ बने रहो और कॉन्सेप्ट अपना बिल्ड करते रहो। तो और कुछ क्वेश्चंस जो आते हैं, जैसा आपने देखा है कि ये आपने एक प्रॉपर्टी पढ़ा है कि लॉग लेट सपोज यहाँ पे n टू द पावर x दे के रखा है और उसका बेस भी अगर n है, ठीक है। तो इन दैट केस आपको पता है कि ये जो x होता है ये क्या होता है, ये सामने आ जाता है। मतलब इसको हम लोग ऐसा लिख सकते हैं x log n टू द बेस n और इसका वैल्यू क्या हो जाता है 1 और ये क्या हो जाता है x इंटू 1, ये क्या होता है x होता है। इसी प्रॉपर्टी से बहुत सारा क्वेश्चन दिया जाता है, ठीक है। उसको मैं आपको जैसे बता रहा हूँ, जैसे एक क्वेश्चन आप देख सकते हो कि ये क्वेश्चन कुछ इस तरीके से दिया हुआ था, लाइक क्वेश्चन में लिख दे रहा हूँ।
जैसे मान लो ये इतना बड़ा क्वेश्चन है, आप देख रहे हो कि लॉग के पीछे लॉग लगाया जा रहा है, ऐसा बहुत सारा दिया रहेगा लेकिन बहुत टफ नहीं होता है, बहुत ईजी होता है। देखो इसको हम लोग किस तरीके से सॉल्व कर सकते हैं, मैं एक एक करके आपको चाहूँ तो इसको डायरेक्ट भी आप कर सकते हो, और अगर आप चाहो तो इस प्रॉपर्टीज का भी यूज कर सकते हो। मैं थोड़ा सा डायरेक्ट आपको बताने का कोशिश कर रहा हूँ, आप लोग भी ट्राई करोगे डायरेक्ट ही फाइंड करने का। जैसे देखो यहाँ पे हम लोग ऑलवेज इसको इस लास्ट वाले से स्टार्ट करेंगे, जैसे मान लो ये वाला लॉग, इसको हम लोग पकड़ेंगे तो इसको तो हम डायरेक्ट भी सोच सकते हैं। जैसे यहाँ पे दिया हुआ है कि log 16 to the base 2, तो आप सिंपली इसका आंसर कैलकुलेट करने के लिए, जैसा मैंने आपको बताया था कि क्वेश्चन खुद से पूछोगे कि 2 का क्या पावर हम ऐसा रेज कर दे ताकि मुझे क्या मिल जाए, 16 मिल जाए। तो आपको पता है 2 का पावर जब आप 4 रेज करोगे तो आपको क्या मिलेगा, 16 मिलेगा। इसका मतलब इस पूरे लॉग का जो आंसर है वो क्या हो जाएगा, 4 हो जाएगा। मतलब ये कहीं ना कहीं अभी कन्वर्ट होके ऐसा हो गया log 2, और इसका आंसर आपने क्या फाइंड किया, 4 फाइंड किया। अभी फिर से क्या है, इसको आप सॉल्व करने का कोशिश करोगे, आप ये सोचोगे कि यहाँ पे क्या है, log 4 to the base 2। तो आप इसका मतलब क्या है कि आपको ये सोचना है कि 2 का क्या पावर रेज किया जाए ताकि आपको क्या मिल जाए, 4 मिल जाए। तो आपको पता है 2 का स्क्वायर 2 करोगे तो आपको क्या मिलेगा, 4 मिलेगा। इसका मतलब इसका आंसर क्या हो जाएगा, इसका आंसर आपको मिला 2। तो आप लिखोगे इसको log 2, और इस पूरे का आंसर क्या मिला है आपको, 2। और अभी आप देख रहे हो कि आपको क्या कैलकुलेट करना है, log 2 to the base 2। यहाँ पे क्या है, 2 का क्या पावर रेज करने से 2 आता है, तो आंसर क्या होगा, 1। ठीक है, या फिर आप ऐसा भी, आप प्रॉपर्टीज भी जानते हो कि अगर ये नंबर और बेस दोनों इक्वल है तो इसका रिजल्ट क्या होता है, 1 होता है। तो दैट इज इक्वल टू 1। देखो इस तरीके से क्वेश्चन बनाया जा रहा है, जस्ट आप जो जानते हो उसी को थोड़ा इलोबरेट किया जाता है। ठीक है, तो अपना बेसिक आप लोग क्लियर करते जाओ, ये सारा क्वेश्चन इजीली बनता जाएगा। और भी एक दो एग्जांपल से मैं इस कॉन्सेप्ट को आपको क्लियर करने का कोशिश करूंगा। तो चलिए और 2 क्वेश्चन देखते हैं और इस टाइप के क्वेश्चन को और अच्छे तरीके से बनाना सीखते हैं। तो जैसा आप देख रहे हो यहाँ पे इस टाइप का क्वेश्चन दिया हुआ है, तो हम लोग जैसा मैंने आपको बताया कि सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, इस वाले पोर्शन को सबसे पहले लास्ट वाले लॉग को पहले सॉल्व करेंगे। ठीक है, तो यहाँ पे दिया हुआ है log 256 to the base 2। मतलब क्या है, आप खुद से क्वेश्चन पूछोगे कि 2 का क्या पावर रेज करे ताकि मुझे 256 मिल जाए। ठीक है, तो अगर आपको डायरेक्ट अगर याद है तो ये 2 का पावर 8 होता है। अगर नहीं याद आता है तो मैंने आपको जैसे बताया, इसको फैक्टराइज करके आप देख लेना है कि ये 2 का पावर क्या होता है, 8 होता है। तो अभी मुझे पता चल गया कि 2 का पावर जब मैं 8 रेज करूंगा तो मुझे 256 मिल जाएगा। मतलब इसका आंसर जो है वो क्या मिल रहा है मुझे, इसका आंसर आपको मिल रहा है 8। मतलब ये लॉग आप इस तरीके से कन्वर्ट हो गया, log 3 log बेस 2, और यहाँ पे इसकी जगह पे क्या मिला आपको, 8 मिला। अभी आप इसको सॉल्व करना स्टार्ट करोगे तो आप वही बात है, फिर से वही क्वेश्चन आप खुद से राइज करो कि log यहाँ पे क्या है, बेस 2 है, मतलब 2 का क्या पावर रेज करोगे ताकि आपको 8 मिल जाए। तो इसका आंसर क्या होगा, 3 होगा। मतलब इस पूरे के लिए आपको आंसर मिलेगा 3, और उसके पहले में लिखा हुआ है log 3 to the base 3। तो अभी आपको समझ में आ रहा होगा कि यहाँ पे ये नंबर जो है और बेस दोनों इक्वल हो गया, इसका रिजल्ट क्या होने वाला है, 1 होने वाला है। या फिर आप खुद से पूछ सकते हो 3 का क्या पावर रेज करेंगे ताकि मुझे 3 मिलेगा, तो उसका आंसर खुद ब खुद आप बताओगे, इसका आंसर क्या होगा, 1 होगा। ठीक है, ये जो सेकंड क्वेश्चन है, सबसे पहले आप लोग वीडियो को पॉज करके खुद से ट्राई करो, देखो आपका आंसर आता है कि नहीं आता है। और अगर आप आंसर बना पा रहे हो दैट मीन्स ये बहुत ही अच्छी बात है, उसको आप कमेंट सेक्शन में बताओ ताकि मुझे भी पता चलेगा कि आप लोग सीख रहे हो, कितना सीख रहे हो। अगर आपको नहीं आ रहा है इसका मतलब इसको और भी इलॉबरेटली बताने का दरकार है। ठीक है ना, तो चलो आप लोग एक बार ट्राई करो और उसके बाद इस क्वेश्चन का आंसर आप देख लेना। तो जैसा कि मैंने बताया है कि यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, लास्ट यहाँ से सॉल्व करना स्टार्ट करेंगे हम लोग। तो सबसे पहले अगर मैं इसको देखूं तो यहाँ पे क्या है, log 81 to the base √3। ये क्वेश्चन बहुत बार हम लोगों ने सॉल्व किया है। अगर आप हमारा पूरा वीडियोस अगर देखते आ रहे होगे तो ये आपको याद ही हो गया होगा कि इसका आंसर क्या होगा। जैसे अगर मुझे पता है कि 3 का पावर 4 करने से 81 आता है, यहाँ पे √3 है तो पावर क्या करना होगा, 8 करना होगा। ठीक है, मतलब यहाँ पे आंसर क्या मिलेगा, √3 का क्या पावर रेज करने से 81 आता है, तो आपका आंसर होगा 8। ठीक है, और उसके सामने में लिखा हुआ है log बेस 2। ठीक है, और यहाँ पे जो नंबर है log बेस 3। तो अभी आपको इस पोर्शन को सॉल्व करना है। तो फिर से अगर आप ध्यान से देखो तो ये क्या है, 8 है और यहाँ पे क्या है, 2 है। मतलब 2 का क्या पावर रेज करने से आपको 8 मिलेगा, फिर से आपको आंसर मिलेगा 3। तो इसका आंसर आया 3, और उसके पहले क्या दिया हुआ है, log बेस 3। तो अभी इसका क्या आंसर होगा, नंबर और बेस दोनों इक्वल हो गया,
तो इसका आंसर क्या हो जाएगा 1, या फिर 3 का क्या पावर रेज करने से 3 आता है, आंसर इज 1। ठीक है, तो आप देख लो इस तरीके से कितना भी लॉग अगर एक पीछे की तरफ जोड़ दे उससे कुछ फर्क नहीं पड़ेगा, आप यहाँ से बनाना स्टार्ट करोगे और धीरे धीरे एक एक लॉग खत्म होता चला जाएगा। कभी कभी क्या होता है इसका थोड़ा उल्टा करके भी आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है, उस टाइप का भी कुछ क्वेश्चन हम लोग देख लेते हैं। तो जैसा एक क्वेश्चन है यहाँ पे दिया हुआ है log √3 टू द बेस a इक्वल टू 1/6 दे के रखा है और आपको a का वैल्यू पूछ रहे हैं। मतलब यहाँ पे कौन सा ऐसा नंबर है जिसका पावर 1/6 करोगे तो आपको √3 मिलेगा। तो ये तो डायरेक्ट आप नहीं समझ पाओगे, तो इसलिए इसको एक्सपोनेंशियल फॉर्म में कन्वर्ट कर लेना। हम लोग क्या लिखेंगे, बेस तो मेरा सेम ही रहता है, ये पावर बन जाता है, ये हो गया 1/6 और यहाँ पे क्या मिलेगा √3। ठीक है, तो ये हो गया a टू दी पावर ऑफ 1/6 और इस √3 को हम लोग लिख सकते हैं 3 का पावर हाफ। ठीक है, और ये तो यहां से हम लोग बोल सकते हैं a का वैल्यू क्या होगा, आपको पता होगा इंडाइसिस में आपने पढ़ा होगा कि ये जब उस साइड जाता है तो इंटरचेंज मतलब रिवर्स हो जाता है, मतलब ये हो जाएगा 3 का पावर हाफ और ये जो 1/6 है ये चेंज होके क्या बन जाएगा, ये 6 बन जाएगा। अभी ये 2 से ये कट जाएगा 3 और यहाँ पे क्या मिल रहा है आपको 3 टू दी पावर ऑफ 3 और 3 का क्यूब जो होता है वो कितना होता है 27। इसका मतलब इसका जो आंसर होगा वो कितना होगा 27 होगा। छोटा सा क्वेश्चन था, आप लोग के लिए बहुत हेल्पफुल होगा। तो आई थिंक जो भी आज मैंने आप लोग को पढ़ाया वो आपको अच्छे से समझ में आया होगा। अगर आपको वो सारी चीज़ें अगर समझ में आ रही है तो आप प्लीज़ कमेंट करके बताओ ताकि मुझे भी समझ में आए कि आप लोग को समझ में आ रहा है, क्योंकि जो भी एडुकेशन होता है वो दो तरफा होना चाहिए। मुझे भी पता लगना चाहिए कि आप लोग कितना समझ रहे हो या फिर आप लोग जो समझ रहे हो वो मैं अपना मैसेज कन्वे कर पा रहा हूँ या नहीं, ये आपको पता होना चाहिए। तो इसलिए आप लोग कमेंट करके बताओ और अगर वीडियो पसंद आया तो आप उसे लाइक करो और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर सकते हो ताकि उन लोगों को भी पता चले कि एक अच्छा सा वीडियोस जो है किसी चैनल के थ्रू आ रहा है। और एट द एंड आपको यही बोलूँगा कि आप लोग हम लोग के साथ जुड़े रहें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लो आप लोग, जिससे कि नेक्स्ट वीडियो का जो भी नोटिफिकेशन है आपको बहुत ही जल्दी मिल जाएगा। थैंक यू वेरी मच, एंजॉय लर्निंग।